वस्ती कश्मीर के जिला गांदरबल में एसडीआरएफ की टीम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए आज शाम मानसबत झील में फंसे 6 लोगों को बचाया। जानकारी के मुताबिक ये लोग मानसबत झील में नाव की सवारी का मजा ले रहे थे, तभी अचानक तेज हवाएं चलने लगी। ताहम एसडीआरएफ की क्विक रिएक्शन टीमों ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करके फंसे लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। दरियासना सोशल मीडिया पर एसडीआरएफ की टीम को काफ़ी सराहा जा रहा है, जिन्होंने कोई नाखुशगवार वाक़ा रूनुमा होने से कबल ही इन लोगों को सही सलामत बाजियाब कर लिया। जल्दी बंस जल्दी बंस जल्दी जल्दी